हेलो दोस्तों, आज हम ये डेल का लैपटॉप है आज हमारे पास। इसमें हम M.2 SSD डालेंगे। ये i3 7th जनरेशन मॉडल है। सबसे पहले तो हमने लैपटॉप को प्रॉपर्ली स्विच ऑफ कर लेना है। फिर इसके बेस पे 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 स्क्रूज दिए हुए हैं। इसको हम खोल लेंगे। एक अच्छे मैग्नेट वाला स्क्रू ड्राइवर ले लीजिए। इन सभी स्क्रूज की साइज सेम होती है। सिर्फ डीवीडी ड्राइव का जो स्क्रू होता है इसका साइज थोड़ा छोटा होता है। जो ये स्क्रू है ये साइज छोटा है बस। और जो ये हम हिंज के स्क्रूज खोल लेंगे ये बाहर नहीं निकलेंगे, ये अंदर से लॉक लगे होते हैं, ये बस ओपन होंगे, इसको बाहर नहीं निकाल सकते। अभी हमने बेस और टच पैड के बीच में ओपनर को डाल के इसको हम जो प्लास्टिक के लॉक से इसको हम अनलॉक करेंगे। इस मॉडल में जो मदरबोर्ड है वो टच पैड पे अटैच है, सो हमारा बेस बाहर की तरफ निकलेगा। हमने सभी साइड से इसे अनलॉक कर लेना है। अभी हमने इसे नीचे करके धीरे से बेस को ऊपर उठा लेना है। ये हमारा बेस उठ गया है। अभी आप देख सकते हैं ये हमारी बैटरी लगी हुई है, डेल की बैटरी है ओरिजिनल। ये हार्ड डिस्क लगी हुई है। साथ में हमें ये M.2 की ऑप्शन मिली हुई है SSD डालने के लिए, प्लस 2 स्लॉट्स रैम की है DDR4। ये वाईफाई कार्ड है। ये प्रोसेसर नीचे लगा हुआ है, ऊपर हीट सिंक है, यहाँ पे ग्राफिक चिप्स है। ये हमारा CPU फैन है और सीमो सेल ये लगा हुआ है। अभी हमने सबसे पहले जो बैटरी की केबल है ये देख सकते हैं, यहाँ से हम डिस्कनेक्ट करेंगे। इसे स्लाइड करना है हमने बैटरी की तरफ। ये हमारी केबल बाहर आ गई है। अभी हमने यहाँ पे जो स्लॉट बनी है SSD की, यहाँ पे हमने SSD डालनी है। यहाँ पे अगर आप देख सकते तो ये स्क्रू भी लगा हुआ है। सबसे पहले हमने इस स्क्रू को खोल लेना है, ये SSD के लिए लगा होता है। अभी यहाँ पे हम डालेंगे, ये हमारी ये कंसिस्टेंट की 128 GB SSD है, इसको हम खोल लेंगे। इसमें चाहे आप NVMe भी डाल सकते पर हमारी नॉर्मल लगी हुई है। ये हम इसमें देखिए 128 है हमारी SSD। ये हमारी SSD है 128 GB। ये देखिए जैसे कट इसमें डबल कट बने, इसमें सिंगल कट है, जैसे कटे वैसे ये लगेगा इसमें। ये देखिए ऐसे स्ट्रेट। सिर्फ आपने इसको अंदर डालना है और नीचे रखना है। ये जैसे स्क्रू की साइज पे ना जो सेंटर का पॉइंट होता है वहां पे हमने ऐसे रख के इस पे स्क्रू लगा देना है। ये हमारा स्क्रू लग गया। अभी हमने जो इसकी बैटरी है, बैटरी को हमने इंसर्ट करना है स्लाइड करके। ये देखो बैटरी को स्लाइड करना है दोनों साइड से प्रेशर डालना, फिर ये अंदर हो जाएगा। ऊपर से टेप ऐसे स्टिक कर देनी। अभी हमने इसका बेस कवर करना है। ये बेस है, इसको हम फिक्स करेंगे। इसको यहाँ नीचे वाली साइड से रख के ऐसे सभी साइड से प्रेस कर देना है ताकि जो प्लास्टिक के लॉक से वो प्रॉपरली लॉक हो जाए। ये देखिए जैसे जैसे लॉक होगा आपको लॉक की साउंड भी आएगी। अभी हमने इनके सभी स्क्रूज को टाइट कर लेना है। सबसे पहले जो ये लॉक वाले 3 स्क्रूज होते हैं हिंज वाली साइड पे, इसको टाइट कर लेंगे। फिर जो बाकी के स्क्रूज है उसको टाइट कर लेंगे। ये राइटर वाला स्क्रू है, थोड़ा छोटा साइज का होता है, और ये बाकी के स्क्रूज। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और वीडियोस के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए नई नोटिफिकेशंस के लिए। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अगर आपको इससे कोई मदद मिली हो।
ये एक स्क्रू हमने अलग सा लगाया हुआ है क्योंकि ये एक स्क्रू मिसिंग था हमारा। अभी हमने इसको ऑन करके चेक करना है। F2 प्रेस करके हम इसके बायोस में जाएंगे। यहाँ पे सिस्टम इंफॉर्मेशन में जाके ये हम देख सकते हैं, ये हमारी M.2 SATA SSD आ गई 128 GB। ये आप देख लीजिए 128 GB SSD आ गई है। ये जो हमारी प्राइमरी हार्ड डिस्क लगी हुई थी 1 TB। अभी हम इसमें विंडो इंस्टॉल करेंगे SSD में। इसकी विंडो करने के लिए हम इसमें बूटेबल पेन ड्राइव डालेंगे। अभी हमने F12 बटन प्रेस करना है ताकि बूट मेनू आ जाए। जैसे ही लोगो आएगा आपने F12 का बटन प्रेस करके रखना है। अभी हमने F12 बटन प्रेस करना है। प्रिपेयरिंग वन टाइम बूट मेनू आ गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारी पेन ड्राइव आ गई UEFI HP की हमारी जो पेन ड्राइव है ये आ गई। इसको हमने सेलेक्ट करना है और एंटर मारना है। यहाँ पे हमारी विंडोज़ 10 है, इसमें हमने तीनों विंडो रखी हुई है पेन ड्राइव में। अभी हम विंडोज़ 10 करेंगे 2021 वर्जन। इसमें मैं आपको दिखा दूंगा अगर आपने अपनी हार्ड डिस्क को फॉर्मेट करना है या नहीं करना है, और आपकी हार्ड डिस्क भी बीच में रहेगी प्लस SSD भी रहेगी। अगर आप चाहते हो हार्ड डिस्क फॉर्मेट करना चाहते हैं फॉर्मेट कर सकते हैं फुल फॉर्मेट। अगर आप चाहते हैं कि आपका डाटा हार्ड डिस्क में पड़ा हुआ है, नहीं फॉर्मेट करना चाहते, सिर्फ SSD में विंडो इंस्टॉल करना चाहते हैं, तो वो भी हो जाएगा। यहाँ पे लैंग्वेज टू इंस्टॉल, टाइम एंड करेंसी फॉर्मेट, कीबोर्ड और इनपुट, ये हमने ऐसे ही नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पे इंस्टॉल नाउ कर देना है। लैंग्वेज आप चाहे बाद में भी चेंज कर सकते हो। यहाँ पे आई एक्सेप्ट द लाइसेंस टर्म, नेक्स्ट, कस्टम इंस्टॉल विंडोज ओनली। अभी यहाँ पे हमारी पहली हार्ड डिस्क के इसमें विंडो इंस्टॉल है। लास्ट में हमारी आएगी SSD। ये देखिए हमारी 120 है अनलोकेटेड स्पेस। अगर हम विंडो इसमें इंस्टॉल करना चाहते हैं न्यू करके इसकी पार्टीशन बना के नेक्स्ट करना है। अगर हम पूरा फॉर्मेट करना चाहते हैं, जैसे इस केस में मैं इसको पूरा डिलीट करना चाहता हूँ, मुझे कोई डाटा नहीं चाहिए इसमें, जितनी भी मेरी ड्राइव है सभी को मैं डिलीट कर दूंगा। अभी ये मेरी 1 TB है, ये वाली 931, और ये अनलोकेटेड आ गई 128 GB जो SSD है वो आई 119। अब हमने SSD में विंडो इंस्टॉल करना है। इसको सेलेक्ट करके न्यू करना है, अप्लाई, ओके। अब हमारी जो ये SSD बन गई है, ठीक है, इसी में हम विंडो इंस्टॉल करेंगे नेक्स्ट करके। जो ये अनलोकेटेड स्पेस आ गई हमारी 1 TB, ये हम बाद में जाके डिस्क मैनेजमेंट में पार्टीशन बना सकते हैं। अभी हमने ये सेलेक्ट किया हुआ है, इसको जस्ट नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अभी जो इसकी विंडो है ये फाइल्स कॉपी होके इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो जाएगी इसकी। अब ये आप देख सकते हैं इंस्टॉलेशन होगी स्टार्ट। शुक्रिया।